दोस्तों रुको, बच्चे की खांसी अगर 2 दिन से ठीक नहीं हो रही है तो ये ध्यान से सुनो। 90% पेरेंट्स से ही गलती कर देते हैं। बिना सोचे समझे कोई भी सिरप दे देते हैं। बार बार खांसी से बच्चा ना सो पाता है, ना ठीक से खा पाता है। ऐसे समय में मैकबेरी जूनियर सिरप बच्चों की खांसी में डॉक्टर द्वारा दिया जाता है, जो आराम दिलाने में मदद करता है। लेकिन सबसे ज़रूरी बात, खुद से कभी कोई भी दवा ना दें। हमेशा डॉक्टर की सलाह से और सही डोज दे, तभी सुरक्षित है। अगर ये जानकारी काम की लगी हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।